नमस्कार दोस्तों, आपके YouTube चैनल सही खुराक में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज आप सभी के लिए मुलेठी के बारे में जानकारी लेकर आई हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल न भूलें। तो आइए दोस्तों, बात करते हैं मुलेठी खाने से हमें क्या क्या फ़ायदे होते हैं और मुलेठी का सेवन हमें कैसे करना चाहिए और मुलेठी का सेवन करने से हमें क्या नुकसान होते हैं। इन सभी जानकारियों को पाने के लिए आप हमारे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं मुलेठी खाने से हमें क्या क्या फ़ायदे होते हैं। मुलेठी खाने से हमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। यह हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी होती है। मुलेठी चबाने से हमारे मुंह में लार का स्राव बढ़ता है और आपकी आवाज़ मधुर बनती है। अगर आपके गले में खराश हो या फिर आपका गला बैठ गया हो तो आप मुलेठी का सेवन करें। मुलेठी खाने से आपके गले की खराश ठीक हो जाएगी। अगर आप खांसी से परेशान हैं और आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है तो आप मुलेठी खाएं। मुलेठी का सेवन करने से आपकी खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। यह खांसी के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। मुलेठी का सेवन करने से हमारे पेट की सारी समस्याएं सही रहती हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा एसिड बनता हो और गैस एसिडिटी की समस्या रहती हो या फिर कब्ज की शिकायत रहती हो तो आप मुलेठी का सेवन करें। मुलेठी का सेवन करने से आपके कब्ज की शिकायत दूर रहेगी। यह पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। मुलेठी का लेप लगाने से हमारे शरीर की रौनक बढ़ती है। अगर आपको हिचकियाँ आ रही हो और आप हिचकियों से परेशान हैं तो आप मुलेठी खाएं। मुलेठी खाने से आपकी हिचकियाँ तुरंत बंद हो जाएंगी। वोमिटिंग बहुत ज़्यादा हो रही हो और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आप मुलेठी को चबाएं। मुलेठी चबाने से आपकी उल्टियाँ तुरंत बंद हो जाएंगी। मुलेठी से हमारे बाल भी बहुत अच्छे होते हैं। अगर आप मुलेठी का सेवन करते हैं तो आपके बाल हेल्दी और स्वस्थ रहते हैं। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं मुलेठी का सेवन हमें कैसे करना चाहिए और मुलेठी का सेवन करने का सही तरीका क्या होता है। मुलेठी का सेवन आप दिन में 2 से 3 बार भी कर सकते हैं। आप खड़ी मुलेठी भी खा सकते हैं, मुलेठी का काढ़ा भी पी सकते हैं और मुलेठी का पाउडर भी खा सकते हैं। आपको मार्केट में मुलेठी का क्वाथ भी मिल जाएगा और खड़ी मुलेठी भी मिल जाएगी। आपको मुलेठी का पाउडर भी मिल जाएगा। मुलेठी का पाउडर या क्वाथ कई सारी कंपनियों का आता है। आप जो चाहे कंपनी का खरीद सकते हैं। और आपको खड़ी मुलेठी पंसारी की दुकान पे भी मिल जाएगी। आपको आसानी से मुलेठी मिल जाएगी। मुलेठी का सेवन बड़े बच्चे, महिलाएं, पुरुष सभी लोग कर सकते हैं। यह आपके लिए बहुत ही अच्छा है। मुलेठी का सेवन करने से आपके शरीर की कई सारी बीमारियां ठीक हो जाएंगी और आपका शरीर हेल्दी और स्वस्थ रहेगा। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं मुलेठी खाने से हमें क्या नुकसान हो सकते हैं। मुलेठी खाने से हमें कोई नुकसान नहीं होते हैं। यह नेचुरल होती है, एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसको खाने से हमें कोई परेशानी नहीं होती है। मुलेठी का सेवन बच्चे, बड़े, महिलाएं, पुरुष सभी लोग कर सकते हैं। यह सभी के लिए बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों से शेयर करें। ऐसी ही कोई जानकारी लेनी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे ऐसी ही जानकारी लेकर। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।